नमस्कार स्वागत है आप अफ़ल में बीट में आपके साथ मैं हूं दिपिका नयाद जैसा कि सभी जानते हैं कि कल हीना खान कान स्वनन फेस्टिवल में दिखाई दी थी हीना के लुक को सभी ने सराहा था लेकिन इस बीच हीना खान ट्रॉल हो गई है जी हाँ हीना खान के लुक का मजाग उड़ाये गया है लेकिन जानकर आपको हैरानी होगी कि ये मजाग किसी और ने नहीं बलकि जितेश पिल्लेई ने उड़ाया है जी हाँ जितेश पिल्लेई ने अपने इंस्टेग्राम स्टोरी पर एक पोस्ट किया है और इस पोस्ट का लिंक है हीना खान से हीना खान की दस्वीर के साथ जितेश पिल्ले ने लिखा है कांस है सडनली बिकम चांदीवली स्टूडियो क्या जिसके बाद टीवी के सितारों का गुस्सा भड़क गया है और टीवे के सितारों ने किया है हीना खान का सपोर्ट और इस लिस्ट में कई बड़े नाम भी है सबसे पहले नाम आता है करणवीर वोहरा का करणवीर वोहरा ने जितेश पिले की इंस्टा हिस्टोरी पर आपत्ती जताई है और इसके बचाओं में एक पोस्ट लिखा है जिसमें उन्होंने हीना खान का मजाग उनाने पर गुसा जाहिर किया है साथ ही करणवीर वोहरा ने ये भी लिखा है कि उन्हें हीना खान पर गर्व है उन्होंने जो भी अचीव किया है वो से डिजर्व करती है करनबीर वोहरा के साथ साथ गौहर खान भी हीना खान के बचाओं में आ गई है गौहर खान ने कहा है कि उन्हें हीना का लुग काफी ज़ादा अच्छा लगा लेकिन ये स्टेटमेंट काफी बुरा था इतना ही नहीं शिल्पा के पती राज कुंद्रा ने भी लिखा है रिस्पेक्ट प्रो और वो भी हीना खान के बचाओं में उतर आए है लिस्टर फितनी होती तो चल जाता इतना ही नहीं एकता कपूर ने भी हीना खान का बचाओ किया है एकता कपूर ने लिखा है कि वो जितेश पिलले को जामती है लेकिन उन्हें भी जितेश के इस पोस्ट से अपत्ती है वही निया शर्मा और नुकुल महता भी हीना खान के साथ खड़े हैं और उन्होंने हीना खान की जमकर तारिफ की है कि वो चांदीवली से कांस पहुँच गई है आपको बता दे कि टीवी की दुनिया का पॉपुलर चेहरा हीना खान ने कांस 2019 में डेब्यू किया है हीना खान इन दिनों का सौटी जिन्दगी टू में कमॉलिका का किरदार निभा रही थी लेकिन अब उन्होंने शो छोड़ दिया है दर्शक इस रोल में हीना को काफी पसंद कर रहे थे इतना ही नहीं कुछ देर बाद ही हीना खान शोशल मीडिया पर ट्रेंड भी करने लगी लेकिन अचानक हीना खान ट्रॉल भी हो गई यही बचा है कि टीवी के सितारे हीना खान के बचाओं में उतर आए खैर हमारे इस वीडियो में बस अतना ही लेकिन बाकी वीडियो के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करना न भूलेगा